السلام علیکم ناظرین، آئی پلس ٹی وی اور گوبیز لیب کی جانب سے آپ کا انٹرپرینرشپ ڈیولپمنٹ پروگرام میں خیر مقدم ہے۔ اب تک اس پروگرام کے تحت ہم نے 10 سیشن کیے ہیں اور آج کا یہ 11th سیشن ٹیکنالوجی اور ٹولز کو بزنس میں استعمال کرنے کے بارے میں سیکھیں گے۔ آج کے سیشن میں اپنے بزنس کی پروڈکٹیویٹی کو بڑھانے کے لیے کس طریقے سے ڈفرینٹ ٹیکنالوجیز اور ٹولز کا استعمال کیا جاتا ہے، اس کے بارے میں ہم آج سیکھیں گے، اور علماء نے جو ٹولز ہیں، جو ریسورسز ہیں، ان کو استعمال کرنے کے لیے سورہ اعراف کی آیت قرآن سے سپورٹ کی ہے، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا، یعنی کہ آپ جو ہے جب عبادت کے لیے جائیں تو اچھے کپڑے پہن کر جائیں اور اسراف نہ کریں۔ مطلب کہ بزنس کے لیے آپ اپنے ٹولز اور ریسورسز کا استعمال کریں اور انہیں اسراف سے بچائیں۔ اسی طریقے سے بزنس میں جو ٹولز کی یوسیج ہے، اس کے لیے ایک دوسرے مقام پر سورہ اسراء کی ایک آیت سے سپورٹ کیا گیا ہے، وہ اوفوا الکیل اذا کلتم وزنوا بالقسطاس المستقیم۔ اس آیت کے ذریعے جو میزان کے بارے میں یہاں ذکر کیا گیا ہے کہ اپنے بزنس میں، اپنے تجارت میں میزان کا استعمال برابر خرید و فروخت کے وقت کیا جائے، تو ٹولز کا استعمال جو بزنس کے اندر ہوتا ہے یہاں پر بیان کیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے جو ٹول کے یوسیج ہیں، جو ٹیکنکس ہیں، سورہ بقرہ کی جو آیت میں آیا فَقُلْ نَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجْرَ، کہ اپنی عصا کو پتھر پہ ماریے، یعنی کس طریقے سے آپ ٹول کا استعمال کریں، یہ بھی قرآن میں بتایا گیا ہے۔ تو آج کے اس سیشن میں ہم مختلف ٹیکنالوجیز، مختلف ٹولز اور ریسورسز جو ایک انٹرپرنر کے لیے اویلیبل ہیں مارکیٹ میں، جس سے اس کے بزنس کی پروڈکٹیوٹی بڑھے گی، اس کو ہم آج کے اس سیشن میں دیکھیں گے۔ آئیے اب ہم چلتے ہیں رضوی انسٹیٹیوٹ کے اسٹوڈنٹ کے ساتھ اور ان ٹولز اور ریسورسز کو سیکھتے ہیں۔ سو موونگ آن ٹو دا نیکسٹ سیشن، سو آگے کے جو دو سیشنز ہیں دوز آر پریٹی اسمال، اس میں زیادہ کچھ زیادہ ٹاپکس ہم نے رکھے نہیں، سو ویل ٹرائی ٹو کولیبریٹ بوتھ دا ٹاپکس اینڈ ٹرائی ٹو کوئکلی فنش دیٹ آف، اینڈ دین جو اپنا پلان ہے پچ کا دیٹ ول ڈو۔ موسٹ اسینشیل پارٹ از ٹیکنالوجی اینڈ ٹولز فار اسٹارٹ اپ۔ تو وین ایور یو اسٹارٹ یور بزنس تو آپ کو بہت سارے ٹولز لگتے ہیں، اپلیکیشنز لگتے ہیں، ٹیکنالوجیز لگتی ہے اسٹارٹ کرنے کے لیے۔ ایوری تھنگ از ناٹ ٹیک اورینٹیڈ، موسٹ آف دا ناٹ ایوری تھنگ، موسٹ آف دا تھنگ آر ٹیک اورینٹیڈ۔ سو ون پارٹ از کہ کون کون سے ٹولز اپلیکیشنز آپ کے پاس ہونے چاہیے، اینڈ دی نیکسٹ سیشن از دی مائنڈ سیٹ آف این آنٹرپرینر۔ یوزلی کالجز میں کیا ہوتا ہے، آئی ٹیل یو، بہت سارے کالجز میں نا آپ لوگوں کو آنٹرپرنرشپ ریڈی نہیں بنایا جاتا ہے، ٹو ویری آنیسٹ، میرے ٹائم میں بھی نہیں ہوتا تھا۔ دیٹس وائی میں بھی سوچتا تھا کہ یار کاش میرے کو کالج میں کسی نے بتا دیا ہوتا، میں تو جاب ہی نہیں کرتا، ڈائریکٹلی میں اپنا اسٹارٹ اپ ہی اسٹارٹ کر دیتا تھا۔ سیم تھنگ یہاں پہ بھی شاید ہوتا ہوگا، ایسے کہ مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ کمپنیز، جیسے کہ آج ایک برانڈ یہاں پہ آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے آپ کا اورینٹیشن ہوگا، یو گیو، یو ہیو ٹو گیو یور انٹرویو، یو گو، یو لرن، بٹ اسٹارٹنگ ارلی از دا بیسٹ پارٹ۔ جو میں آج تک میں ریئلائز کرتا ہوں، اسٹارٹنگ ارلی از دا بیسٹ پارٹ۔ جتنا جلدی آپ اسٹارٹ کرو گے اتنا جلدی آپ کو سیکھنے کا موقع ملے گا، بیکاز وین یو آر ان ٹو یور اون بزنس تبھی آپ کو لگتا ہے کہ یار ایسا بھی ہونا چاہیے، یہ بھی ہونا چاہیے، بیکاز اف یو گو آن اے جاب آپ کو ایک سیٹ فریم ورک دیا جاتا ہے، اچھا 10 سے 6 آپ کو یہ کرنا ہے، اس کے آگے آپ نہیں سوچ پاتے ہو اس سے آگے آپ کو کیا کرنا ہے۔ بٹ وین یو آر ان یور اون اسٹارٹ اپ، ارے یار 10 کا 6 تو بھول ہی جاؤ، ٹائمنگ تو کبھی میچ ہی نہیں ہو پائے گا، الگ ہی ٹائم کچھ آ جاتا ہے، اینڈ ان دیٹ ٹائم لائن اٹ سیلف آپ کو بہت ساری چیزیں کرنی ہوتی ہے۔ سو مائنڈ سیٹ اینڈ ٹیکنالوجیز دیٹ یو ریکوائر، تھوڑا سا مائنڈ سیٹ کے اوپر میں شیئر کروں گا۔ آئی شیئر فیو 5-10-15 منٹس آف مائی ایکسپیرینس آن بوتھ دیز ٹاپکس، اینڈ دین آئی ول آسک مسٹر اسلم خان ٹو شیئر ہز انسائٹس۔ اینڈ آنٹرپرینر شوڈ ہیو ٹو کوالٹیز، جو مجھے لگتی ہے تھوڑے ٹائم کے بعد میں میرے میں آئی تھی، وہ آئی ریئلائز کہ یہ دو چیزیں ہونی چاہیے۔ ون از این آنٹرپرینر ہیز ٹو بی اے اسٹوری ٹیلر۔ آپ کو اسٹوریز ایسی نہیں، وہ فیری ٹیل والی اسٹوری نہیں بولنی آنی چاہیے، اسٹوری آف یور اون بزنس۔ ابھی جو آپ جو آپ کو جو پچ ڈیک بتایا گیا تھا کہ آپ کو یہ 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 سلائڈز ہونی چاہیے، سو وہ انٹائر پریزنٹیشن ہیز ٹو بی ان اے اسٹوری فارمیٹ، تبھی سامنے انویسٹر بیٹھا ہو یا کوئی بھی آڈینس بیٹھا ہو، دے ول کنیکٹ وتھ یو۔ سو فرسٹ اسٹوری ٹیلر، سیکنڈ بہت ابھی سنا رہے گا این آنٹرپرنر ہیز ٹو بی اے جگاڑو انسان، ٹھیک ہے، آپ کو ہر چیز میں جگاڑ آنا چاہیے کرنے کے لیے۔ یو کی ناٹ پرڈکٹ کہ ایسا ہوگا میرے ساتھ میں، اس کا الٹا ہی ہوگا ہمیشہ، اینڈ دین یو ہیو ٹو بی ریڈی کہ اس کا کیا میرے پاس سولوشن ہے۔ سو جگاڑ کرنے آنا چاہیے، اینڈ انجینئرز ہیز دیٹ کوالٹی، ٹھیک ہے۔ آئی ایم فرام اے ٹیکنیکل، آئی ایم فرام این انجینئرنگ بیک گراؤنڈ، آئی نو کہ یہ پتا نہیں ہم کو شاید ہمارے فرسٹ ایئر سے اسٹارٹ کرتے کہ آپ کو جگاڑ والا انسان بننا ہے، تو ہم ہمارے فرسٹ ایئر سے ہی چالو کر دیتے جگاڑ کرنے کے لیے۔ سو دیز ٹو آر دا تھنگس کہ آپ کو یہ چیزیں آنی چاہیے۔ ناؤ کمنگ ٹو دا ٹیکنالوجی اینڈ ٹولس پارٹ،
I would like to hear from you के जब आपका business start करो क्या क्या चीजें आपको चाहिए बताओ. Tell me क्या क्या चीजें आपको चाहिए आपका business start करने के लिए. आप लोगों का business कैसे चलेगा यार, आप लोगों को पता ही नहीं क्या चाहिए. Okay, so what we have did is ये सारी चीजें आपको basically आपके business के लगती है. Business planning tools, टेक्नोलॉजी आपको क्या क्या लगेगा मैं आपको बताता हूँ. सोशल मीडिया आपको कैसे यूज करना तो बता दिया हूँ, बट हाउ टू ऑप्टिमाइज इट वो मैं आपको बताता हूँ. यहाँ पे कुछ कुछ आइडियाज ई कॉमर्स रिलेटेड है, सो हाउ टू स्टार्ट ऑन ई कॉमर्स वेबसाइट्स एंड देन वील हैव अ केस स्टडी. अब बिजनेस प्लानिंग के लिए आप जो भी बिजनेस प्लान देखते हो, हमने एक फॉर्मेट दे दिया आपको, गूगल इज द बेस्ट सोर्स. ठीक है, सब में पहला तो आपके पास गूगल होना चाहिए जो डिफॉल्ट आपके पास है. गूगल विल गिव यू ईच एंड एवरी डिटेल्स, आपका पिच डेक कैसा होना चाहिए, आपका बिजनेस प्लानिंग के लिए आपको कुछ, कभी आप जब स्टार्ट करो तो आपको एक इनवॉइस का टेम्पलेट होना चाहिए, यू हैव द परचेज ऑर्डर फॉर्मेट, कॉन्ट्रैक्टर एग्रीमेंट, एनडीएज आपको बहुत सारे साइन करने होते हैं. सो ऑल दीज फॉर्मेट्स आर इजीली अवेलेबल ऑन गूगल. गूगल को भी सर्च करने की जरूरत नहीं है, आप जब गूगल के अंदर एक ड्राइव अपना गूगल एप्लीकेशन होते हैं, उस एप्लीकेशन के अंदर आपको सारे के सारे रेडीमेड टेम्पलेट्स मिल जाते हैं. यू जस्ट हैव टू सिलेक्ट, आपको अपना डिटेल्स फिल करना है, यू गेट इट रोलिंग. I try to avoid my laptop as much as possible. आपने बोले लैपटॉप चाहिए ना आपको. I am a sales and marketing person. मैं अगर बाहर नहीं रहूंगा तो मेरी कंपनी आगे बढ़ेगी नहीं. मैं अगर ऑफिस से बैठ के रहूंगा, इट विल नॉट मेक सेंस फॉर माई एंटायर ऑर्गेनाइजेशन. सो मैं सब जगह पर लैपटॉप कैरी नहीं करता हूँ. माई लैपटॉप इज माई फोन. मैं जितने भी हो सकता है ना, जितने भी एप्लीकेशन, मैं मेरे को जो प्रॉब्लम लगता है ना, आई गो ऑन प्ले स्टोर, आई ट्राई टू डाउनलोड दैट ऐप और मैं यूज करना स्टार्ट करता हूँ. सो माई एंटायर, मैं चाहे इनवॉइस बनाना हो, पेमेंट्स हो, Anything, you name anything, मेरा सारा का सारा ये मेरा, this is my laptop. So, because कहीं पे भी मेरे को travel करना, मैं अपना heavy, चलो आजकल तो MacBooks आ चुके हैं, but still I don't want to use my laptop usually. So the format of the invoices and all those stuff, वो आपको सारा Google पे मिलता है. You should have two main things. आप एक Google ले सकते हो और एक Zoho करके आपने सुना रहेगा. I will heard that Zoho करके बहुत अच्छा भी ये आया हुआ है. You can download Zoho. These two applications will cover 80 to 90% of your चीजें जो आपको लगती है आपके business करने के लिए. ठीक है, Zoho के अंदर आपको CRM मिल जाता है. So जो भी आपके पास leads आती है, if you want to maintain that lead के कौन से level पे है वो, it's just new lead, fresh lead है, या आप उसको follow up में है, या close हो चुका है, you can maintain the entire through that Zoho CRM. For startups, जितने भी आप have you all heard of the term SaaS, software as a service? ठीक है, जितने भी सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस प्लेटफॉर्म्स है ना, दे हैव समथिंग वेरी अट्रैक्टिव फॉर स्टार्टअप्स. दे गिव अ फ्रीमियम मॉडल, कोई कोई फ्री में दे देते, कोई कोई किसी का फ्रीमियम मॉडल होता है. तो यू कैन फाइंड आउट कि Zoho के ना बहुत अच्छे खासे फ्री वाले ये है. दे ऑल्सो हैव Zoho पीपल, Zoho HR रिक्रूट. तो अगर आपके पास टीम है 8-10 लोगों की, यू कैन मेंटेन फ्रॉम दैट पर्टिकुलर थिंग. वी इन ऑक्टोबर ऑल्सो डेवलप्ड अ सॉफ्टवेयर विच इज पावर ERM, which we have converted into a SaaS platform, कि आप उसके through you can manage your entire team. It's what? I think we have priced it at 100 or 110 rupees per person, which is very nominal. आपको पूरा अगर आपका organization को अगर maintain करना है तो. So Zoho is one. Zoho का mail का जो पूरा UI है, that is also pretty good as compared to Google. Google आप एक रख सकते हो. The other what I usually keep is, जो मेरे को morning और evening time में काम आता है, that is all the learning apps. ठीक है, आप लोग को ये तो लगता रहेगा, अरे क्या अभी तो कॉलेज में पढ़ी रहे, अभी और क्या लर्निंग चाहिए, बट स्टिल यू हैव टू कीप लर्निंग. सो आई हैव स्लाइड शेयर विथ मी, जहाँ पे मेरे को प्रेजेंटेशन मिलते हैं, आई गेट इनसाइट्स फ्रॉम दैट. द अदर थिंग आई हैव इज कोर्सेरा. आप लोगों ने सुना होगा कोर्सेरा इज अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म, यू कैन बाय कोर्सेज और यू कैन लर्न दोज कोर्सेज. एक यूडेमी करके है, दैट इज ऑल्सो इन टू लर्निंग. दिस इज मोर फॉर लर्निंग. एक लिंक्डइन लर्निंग करके है, सेम लाइक कोर्सेरा, जो आप रख सकते हो फॉर लर्निंग. लर्निंग हो गया, ये हो गया. Zoho के अंदर दे हैव एन इनवॉइस थिंग. ठीक है, बिकॉज अभी बहुत सारे लोग क्या होता है यूजुअली, सो आई एम इन टू अ डिफरेंट वेंचर, जहाँ पे मैं उसको बोलता हूँ अच्छा एक इनवॉइस बना के मेरे को देना. अच्छा ठीक है, मैं ऑफिस जाता हूँ, लैपटॉप ओपन करता हूँ, अपना इनवॉइस मैं आपको बना के मैं सेंड करता हूँ. तो आई ट्राई टू चेंज दैट मेंटेलिटी. अरे यार क्यों लैपटॉप, एक ऐप है Zoho का, Zoho बुक्स करके डाउनलोड करो, आपका खाली उसमें लोगो आपको डालना है, दे हैव द एंटायर टेम्पलेट विद यू. उस टेम्पलेट को खाली आपको अमाउंट डालना है, किस चीज का आपका इनवॉइस है वो डाल दो, एंड यू गेट द पीडीएफ डाउनलोडेड ऑन योर फोन. आप इतना टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो. सो दैट्स द अदर थिंग दैट आई यूजुअली यूज. उसके अलावा द टेक्नोलॉजी दैट यू हैव टू यूज इज जी सूट्स जो है, दोज आर प्रिटी एक्सपेंसिव, मतलब नॉट मच, बट ठीक है. अगर आपको गूगल की आदत हो चुकी है, तो जैसे कि मैक की आदत हो गई, सो यू विल नॉट गो टू सम अदर लैपटॉप.
सेम अगर वो गूगल की आदत होगी नॉट गो टू लाइक जोहो वोहो, बट ठीक है जोहो वो एक एडिट एडवांटेज देता है. ड्रॉपबॉक्स इज यूज फॉर हैवी फाइल्स, वी ट्रांसफर है किसी को अगर आपको ट्रांसफर करना है दैट्स वन थिंग. अगर आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करना है विच करेंटली आई एम यूजिंग, मेरे को भी पता नहीं था उसके बारे में. सो एज आई सेड कि मेरा एक यूएस कंपनी का टाइप हुआ फॉर रियल एस्टेट, वी डू देर इज वन ऐप नोन एज ऊबर कॉन्फ्रेंस. तो वो ऊबर कॉन्फ्रेंस के थ्रू वी डू वीडियो कॉन्फ्रेंस थ्रू मल्टीपल कंट्रीज एंड देन मल्टीपल थिंग्स दैट हैपन. यू रिक्वायर ईमेल मार्केटिंग अलॉट, आपको ईमेल मार्केटिंग हमेशा करना है तो डेटाबेस आपका बन गया है तो यू कैन यूज मेलचिम्प, द बेस्ट फ्री आपको मिलता है. आई थिंक दे गिव 2000 सब्सक्राइबर्स एंड 10,000 ईमेल्स फ्री फॉर अ मंथ आई थिंक. वी हैव ऑल्सो टाइड अप विद सम अदर कंपनीज जो हमको कुछ फ्री में देती है. सर्वे मंकी इज वेरी वेरी मच यूज टू गेट सर्वेज और फीडबैक फ्रॉम योर कस्टमर्स. तो आप कोई भी सर्विस देते हो उसी गेटिंग अ फीडबैक इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ओनली देन यू कैन एनहांस योर प्रोडक्ट, उसके बिना आप एनहांस ही नहीं कर सकते हो. आप आपके प्रोडक्ट के बारे में सोचोगे ये हो गया ये हो गया ये हो गया एवरीथिंग इज देयर, बट जो कस्टमर आपको फीडबैक देता है दैट इज मोर इंपॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ योर प्रोडक्ट डेवलपमेंट. सो दीज आर द थिंग्स दैट हैज टू बी यूज इन टर्म्स ऑफ डेली बिजनेस दैट यू ऑल डू. सो हमारा जब आई सी वेन वी स्टार्टेड वी फाउंड आउट कि ये एक नीड था या ये एक प्रॉब्लम था कि एक स्टार्टअप है उसको बहुत सारी चीज़ें भी, जैसे कि मैं आपको सब अलग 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 बताया ठीक है. वेन वी स्टार्टेड मेरे को भी ये प्रॉब्लम आई थी कि अच्छा मेरे को न्यूज़ लेटर मेरे को मेल के लिए इसके पास जाना पड़ेगा, SMS मार्केटिंग के लिए इसके पास जाना पड़ेगा, आई नीड टू गेट इन टच विद ऑल दीज 10-15 कंपनीज डिफरेंटली राइट. इसीलिए हमारा प्लेटफॉर्म बना था कि यू जस्ट बी अ पार्ट ऑफ आर कम्युनिटी, ये सारे सर्विस प्रोवाइडर्स को हमारे प्लेटफॉर्म पर लेके आते और आपको सिर्फ वन टाइम हमारा फीस देना है, यू गेट ऑल दी सर्विसेज फ्री और डिस्काउंटेड, यू डोंट हैव टू नेगोशिएट, आपको सर्च करने की भी जरूरत नहीं है, ऑल दीज थिंग्स आर देयर ऑन आवर प्लेटफॉर्म, दैट्स हाउ आईसी वाज फॉर्मड. सोशल मीडिया, सी यू ऑल हैव टू बी एक्टिव ऑन ऑल द सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ठीक है, इररेस्पेक्टिव ऑफ योर बिजनेस के जिसमें भी आप हो. वी डू ब्रांड कंसल्टिंग फॉर फ्यू फॉर्म्स जहाँ पे हम उनको बताते कि अच्छा जो ठीक है आपको लिंक्डइन पे रहने की जरूरत नहीं है या आपको इस प्लेटफॉर्म पे रहने की जरूरत नहीं है, वी डू दैट कंसल्टिंग, बट एट दी एंड सब पे होना ज्यादा जरूरी है. देर आर टू थिंग्स, वन इज आई एम नॉट गेटिंग द नेम, एक जो आपका पूरा के पूरा जो Hootsuite एक प्लेटफॉर्म है जहां से वन पोस्ट एंड इट इज देयर ऑन ऑल योर सोशल हैंडल्स, HOOTSUITE ठीक है, Hootsuite करके उसका एक नाम है. यू जस्ट हैव टू बी ऑन, और एक दूसरा है क्राउडफायर. यस, क्राउडफायर इज एन इंडियन कंपनी एंड Hootsuite इज अ US कंपनी. ये दो इसमें कैसे कि कैसे आपने एक पोस्ट बना दिया, आपको करना है फेसबुक पे अलग पोस्ट, ट्विटर पे अलग पोस्ट करोगे, लिंक्डइन पे अलग पोस्ट करोगे, उससे अच्छा यू जस्ट हैव टू पोस्ट वन एंड ऑल दीज 3 or 4 प्लेटफॉर्म्स आपका सारा का सारा पोस्ट हो जाता है. अदर थिंग व्हाट इज मोर रिक्वायर्ड इज डिजाइंस ठीक है, यू डोंट हैव टू हायर अ ग्राफिक डिजाइनर. अगर आप एक इनिशियल स्टेज पे आपको लगता है कि मैं एक ग्राफिक डिजाइनर रखूंगा या कुछ करूंगा, गो ऑन canva.com, द बेस्ट सोर्स कैनवा, CANVA canva.com, इस पर आप रजिस्टर करो. canva.com इट्स जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप, उनके पास टेम्पलेट सारे रेडी है. अगर आपको कोई बैकग्राउंड इमेजेस चाहिए देन देर इज FreePic, FreePic.com, फ्री पिक से आपको सारे फ्री इमेजेस मिल जाएंगे, कोई कॉपीराइट का स्पेशल नहीं होगा आपको ठीक है. कैनवा के अंदर यू कैन मेक, उसके अंदर अलग अलग सेक्शंस है, यू कैन मेक फेसबुक पोस्ट, यू कैन मेक फेसबुक बूस्ट पोस्ट, ट्विटर पोस्ट, व्हाट्सएप पोस्ट, प्रेजेंटेशन, सारे सेक्शंस बने हुए. यू जस्ट हैव टू सेलेक्ट द सेक्शन, ऑटोमेटिकली वो साइज आपको बता देगा, वट एवर कॉन्टेंट यू वॉन्ट यू कैन पुट दैट कॉन्टेंट ऑन इट, डिजाइन आपको जो चाहिए फ्री पिक से आप लेके उस पर आप डाल सकते हो, बेसिक ड्रैग एंड ड्रॉप वाला चीज है, डाउनलोड करो इमेज एंड देन यू कैन पब्लिश इट ऑन योर सोशल हैंडल्स. तो आपको लगता है कि आपको इनिशियली बहुत सी, व्हेन आई स्टार्टेड वी वर नेवर इन द थॉट ऑफ रेजिंग फंड्स फॉर आवर वेंचर. हम लोग जैसे कि मैं बोला जुगाड़ू होना चाहिए, सो वी ऑलवेज थॉट कि हम जुगाड़ कैसा करें कि हमको ये इनिशियली जो पैसा लगता है ये सब हमको कैनवा उस टाइम पे नहीं था, कैनवा अभी रिसेंटली आया हुआ है. सो वी जस्ट थॉट कि हम इस सब चीजों को कैसे अवॉइड करें, कि ये सब जो पैसा हमको लगना है इनिशियली बिजनेस रन करने के लिए, हाउ वी कैन अवॉइड ऑल दीज थिंग्स. सो वॉट वी डिड, अभी जैसे कि माई मेन आई सी इज अ प्योर टेक प्लेटफॉर्म, ये ऑफलाइन ऑब्वियसली वी डू इवेंट्स, बट पूरा एक प्लेटफॉर्म जहां पे सारे सर्विस वर्ड लिस्टेड हो, आई एम नॉट अ टेक गाय, मैं कोडिंग नहीं कर सकता हूँ बैठ के, आई कैन जस्ट गिव कि हाँ ये मेरा प्रोडक्ट है आप इसको डेवलप करके दो. हाउ आई आइडेंटिफाइड माई सॉफ्टवेयर डेवलपर इज आई ऑर्गेनाइज वन इवेंट, वहां पे कोई सॉफ्टवेयर डेवलपर आए थे, आई रोट देम अ मेल कि दिस इज माई कॉन्सेप्ट, आई टेल यू कि जुगाड़ कैसे हुआ था, आई हैव नॉट पेड अ सिंगल रुपीज टू डेवलप माई एंटायर प्लेटफॉर्म. तो आई रोट
अराउंड 6 or 7 पीपल मैंने उनको एक मेल लिखा था, दिस इज माय कॉन्सेप्ट, ये मेरे को ऐसा ऐसा चीजें चाहिए, ठीक है, आई नॉट पे यू मनी, इंस्टेड वॉट आई डू द नेक्स्ट 5 इवेंट्स, वॉट एवर आई डू आई गिव यू अ टेबल स्पेस इन माई इवेंट, यू कैन जनरेट बिजनेस फ्रॉम द डेलीगेट्स दैट आर कमिंग टू माई इवेंट, दिस इज हाउ आई डिड, ठीक है, उस बंदे को फायदा दिखा कि चलो ठीक है इससे मैं कितना लूंगा, 50,000 रुपया लूंगा, 1,00,000 रुपया लूंगा, लेट्स लीव वो 1,00,000 रुपया, मैं उसको 5 स्टॉल्स दे रहा हूं, सो 1 स्टॉल दैट वी सेल इज एन एक्स कॉस्ट, तो वो मेरे को उसके बदले में ही इज गिविंग मी द स्टॉल, और मैं जो बाकी जो मेरे 500,000 जो भी उसको कनेक्शन मिलेगा, दैट इज वन थिंग दैट ही वुड बी गेटिंग, दैट्स हाउ आई डेवलप माय एंटायर आईसी प्लेटफॉर्म, सो ऐसे यू कैन, सो यू इफ यू आर अ मार्केटिंग पर्सन यू कैन इजीली गेट अ टेक्निकल को फाउंडर ऑन बोर्ड, जो आपको पूरा के पूरा टेक्नोलॉजी आपको डेवलप करके दे सकता है, आपसे पैसा भी नहीं लेगा, देर आर फ्यू, सो वी हैव वर्क विद ब्रांड्स जो आपको बोलते हैं ठीक है हम आपको अपफ्रंट पैसा नहीं देंगे टेक्नोलॉजी डेवलप करने के लिए, बट एज सून एज वी स्टार्ट गेटिंग यूजर्स, जैसे कि लेट्स टेक एन एग्जांपल ऑफ ये मोटर जीनी का, तो समझो आपका पूरा डेवलपमेंट कॉस्ट 1,00,000 रुपये आ जाता है, आप उसको बोलोगे कि फर्स्ट 100 यूजर्स आई गिव यू, लेट्स से जब 100 यूजर्स पे हम पहुंचेंगे आई गिव यू 50,000 रुपीज, द नेक्स्ट 100 यूजर्स आई गिव यू 75,000 रुपीज, ये क्या होगा, EMI ऑप्शन हो गया, आपको उसको अपफ्रंट पैसा नहीं देना है, you are just giving them, जब आपका बिजनेस आ रहा है you are giving the, you are paying the money, it's a risk for both, but ultimately जुगाड़ हो गया, आपका भी काम हो गया, उसको भी एक प्लेटफॉर्म मिल रहा है जहां पे आपको ये कर सकते हो, एंड इट्स वाइस वर्सा एज वेल, टेक्नोलॉजी वाला कोई बंदा होगा जो बोलेगा अरे मेरे पास तो इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी डेवलप्ड है, बट आई नीड अ मार्केटिंग पर्सन हु कैन मार्केट दिस प्रोडक्ट फॉर मी, सो दैट्स हाउ यू हैव टू डू द मैच मेकिंग, एंड वी डू दैट मैच मेकिंग एज वेल ऑन आर प्लेटफॉर्म, सो फॉर सोशल मीडिया यू जस्ट डाउनलोड दिस 2 एप्स फॉर अ सर्टन लिमिट, दीज आर फ्री, बट वंस यू क्रॉस योर फॉलोवर्स और इफ यू वॉन्ट मोर एंड मोर प्लेटफॉर्म ऑन दैट, तो फिर वो पेड वर्जन पे आता है, तो अभी जैसे कि क्राउड फायर पे मैं फ्री यूज नहीं कर सकता बिकॉज आई हैव क्रॉस्ड द फॉलोवर्स लिमिट, सो आई हैव टू गो द पेड मॉडल, दैट वॉज फॉर सोशल मीडिया, आप ये 2 डाउनलोड करो एंड एवरीथिंग वुड बी सॉर्टेड, हाँ वन बेस्ट पार्ट इज आपका एक न्यूज ऐप, मेरे को याद नहीं आ रहा, आई जस्ट टेल यू द नेम लेटर कौन सा है, एक न्यूज ऐप है, यू डाउनलोड दैट एंड यू स्टार्ट पुटिंग इट ऑन योर लिंक्डइन, you'll get more and more followers, LinkedIn ultimately is getting more and more followers, how you connect with the industry, that's is LinkedIn, right, I have crossed my limit, 30,000 is the limit of LinkedIn, mera khatam ho chuka hai, 30,000 followers are there on my LinkedIn, to wo khatam ho chuka hai abhi, Facebook also I have crossed 5,000 hote Facebook pe friend request, I cannot accept friend request on Facebook, I cannot accept request on LinkedIn, so is limit ke baad mein iske aapko fir jo social media apps hai, you have to go for a paid model, ठीक है, न्यूज यू हैव टू स्प्रेड इट अक्रॉस डेली, ट्राई टू डू एटलीस्ट 1 पोस्ट ऑन ऑल दीज हैंडल्स, सो लगेगा कि आपका जो भी आपका प्रोफाइल है या चैनल दैट इज एक्टिव, शेयर इंडस्ट्री न्यूज, ऐसा नहीं कि आप एक इंडस्ट्री के और कोई और इंडस्ट्री का आप न्यूज शेयर कर रहे हो, ठीक है, ई कॉमर्स वेबसाइट, सी इफ यू ऑल वॉन्ट टू क्रिएट अ बेसिक वेबसाइट ना, आप लोग विक्स के ऊपर बना सकते हो, wix.com, wix.com के ऊपर अपनी फ्री बेसिक ड्रैग एंड ड्रॉप वाला कर सकते हो, If you want to make your own e-commerce website, there are so many platforms, same drag and drop wala ye hai, aapko kuch coding nahi karna hai, end to end aapko pura ke pura mil jata hai, to iske andar bhi kisi ka agar e-commerce ka idea, I think kisi ek do ka tha e-commerce ka idea, you can go on Shopify or Zepo, ye do bahut hi acche platforms hai jahan pe aap aapka pura end to end e-commerce store bana sakte ho, right from the marketplace, that is the aggregator thing, your inventory management, your payment, your logistics, Everything is there on the platform. आपको सिर्फ जैसे कि एक ही जगह बी डालना है, दैट इज वॉट यू हैव टू डू, आपके पास इन्वेंट्रीज अगर 100 है आप डाल देना 100, ऑटोमेटिकली वो कैलकुलेट करता रहेगा आपका इन्वेंट्री जैसे कि वो सेल होता रहेगा, पेमेंट गेट वेज इनके पास इंटीग्रेटेड है, ठीक है, आई थिंक शॉपिफाई इज पेड, आप देर आर फ्यू, वी हैव टाइड अप विद 1 मोर कंपनी, आई एम वेरी बैड इन नेम्स, आप लोग मेरे से बाद में पूछ लेना, वेरी बैड इन नेम्स, so we have tied up with 1 company jo aapko for a certain limit they develop the entire marketplace for you for free for few months to aap unke I'll give you that name aap kisi ko develop karna hai you can develop your e-commerce store when you start generating your business so tab aap usko isi kisi platform pe leke ja sakte ho so shopify and zepo is there you know from where to buy the domain name theek hai bigrock hai godaddy hai bigrock is good godaddy bhi acha hai वैसे but you can use any of them होस्टिंग के लिए देर आर सो मेनी प्रोवाइडर्स देर वी हैव रिसेंटली टाइड अप विद 1 कंपनी विच इज क्लाउड जिफी CLOUDJIFFY फॉर होस्टिंग व्हाट दे डू इज दे विल चार्ज यू बेस्ड ऑन योर कंजम्पशन तो जितना आप होस्टिंग स्पेस यूज करोगे ऑन अ डेली बेसिस दे विल चार्ज यू जस्ट ऑन दैट
तो आपको जैसे कि होस्टिंग कभी कभी होता है 5 to 10,000 रुपीज पर एनम विच यू हैव टू पे अप फ्रंट, क्लाउड जिफी में ऐसा नहीं है. सो इफ योर डेली कंजम्पशन इज जस्ट 50 to 60 रुपीज आपको खाली उतना ही पे करना है. सो यू ऑल कैन यूज दैट प्लेटफॉर्म फॉर होस्टिंग. ठीक है, सो या दिस वॉज क्विकली दैट आई समराइज जो मैं ऐप्स यूज करता हूँ. जो मैं नाम भूल गया मेरे को बाद में पूछ लेना, मैं अपने फोन में देख के आपको बता दूंगा. ठीक है, सो नाउ आई थिंक वी हैव द केस स्टडी विच विल शेयर. सो I think day before we received all these business ideas, na, yesterday we spent time. एक तो आपका ये दो ideas को जो combine करके हमने motor genie का एक concept रखा ना, तो उसका business financial model, ठीक है, the break even, valuation, और फिर ये कि tools and technologies क्या use करेंगे. अगर मान लो the gentleman who proposed this idea and they really want to go to market, उनको बनाना है, ठीक है, तो एक तो सबसे पहली चीज टेक्नोलॉजी ना, कि उसको मार्केट में लेकर आना है. तो हाउ डू वी बिल्ड दैट. अब उसमें जो मेजर हैं, अगर आप फंक्शनलिटी को अगर रिव्यू करेंगे कि भाई एज अ कार ओनर आई एम ड्राइविंग समवेयर एंड ऑल ऑफ अ सडन माय कार ब्रोक डाउन, ठीक है, तो पहले तो मैं कहाँ पर हूँ, ठीक है, उसका एक लोकेशन. वी यूज अ टैक्सी एग्रीगेटर, राइट, कैब एग्रीगेटर हम यूज करते हैं ना. तो उसमें सबसे पहली चीज होती है कि आइडेंटिफाइंग द लोकेशन ऑफ द पर्सन From where he is booking, right? जहाँ से हम booking launch कर रहे हैं, तो identifying the location, तो उसके लिए. और यहाँ पर जो technology का जो stack होता है ना, कहीं पर open source हैं, free coding tools हैं. ये जो brainstorming करने के बाद में ये हुआ कि हम Google का platform use करेंगे, ठीक है, और but then you don't have to stick with the Google platform, you can use any platform. यहाँ पर हमने for this case study, we decided to choose the गूगल प्लेटफॉर्म. तो जो चार मेन फीचर्स हैं, आइडेंटिफाइंग योर ओन लोकेशन यूजिंग दी कोर लोकेशन फ्रेमवर्क, उसके बाद में फिर जब मेरा लोकेशन आइडेंटिफाई हो गया, अब ड्राइवर को मुझ तक पहुँचना है या मेरे सराउंडिंग में फाइंड आउट करना है कि कितने मैकेनिक्स हैं, ठीक है, तो उसके लिए जो आप गूगल मैप्स यूज करते हैं उसकी API अवेलेबल है, ठीक है, एंड देन यूजिंग द नोटिफिकेशन, सेंडिंग द नोटिफिकेशन टू देम कि भाई आपके इसमें सराउंडिंग में इतने लोग हैं, दे आर लुकिंग फॉर योर हेल्प, योर सर्विसेज, ठीक है, फॉर दैट यू यूज द गूगल क्लाउड मैसेजिंग, और बाद में फिर आपका पेमेंट इंटीग्रेशन. तो ये तो टेक्नोलॉजी स्टैक हो गया है, वेरी लो कॉस्ट. अब आप देखिए कि जो एग्रीगेटर का मॉडल है, व्हेन दे स्टार्टेड हैवी कॉस्ट था. आज की तारीख में अगर आपको फुल एक रिप्लिका क्रिएट करना है, इंस्टेड ऑफ लेट्स से टैक्सी एग्रीगेटर, अगर आपको एक बाइक एग्रीगेटर बनाना हुआ, रिक्शा एग्रीगेटर बनाना हुआ, सेम फीचर्स ऑफ टूडेज टू नॉन टैक्सी एग्रीगेटर साइड. तो आई रिमेंबर 3 साल पहले ऑक्टावेयर को सेम रिक्वायरमेंट, व्हेन सऊदी अरबिया मार्केट देयर वाज अ कंपनी, दे नाउ दे आर रनिंग देयर ओन टैक्सी एग्रीगेटर, सो दे अप्रोच अस, एंड दैट टाइम वी कोटेड टू डेवलप द एंटायर एप्लीकेशन अराउंड $150,000, ठीक है, रफली अराउंड 80 लाख रुपीज 3 साल पहले. आज की तारीख में एंटायर फीचर जो है, इतने आउट ऑफ द बॉक्स कंपोनेंट आ चुके हैं मार्केट में इन टेक्नोलॉजी स्टैक में, कि आप 10 से 15 लाख के अंदर पूरा टैक्सी एग्रीगेटर या लेट्स से ऑटो रिक्शा एग्रीगेटर और बाइक एग्रीगेटर आप बना सकते हैं विद इन जो है 10 to 15 लाख रुपीज, मैक्सिमम 20 लाख रुपए इफ यू यूज दिस टेक्नोलॉजी स्टैक. उसकी मार्केटिंग करना है, नाजिम ने कुछ टूल्स बताए, अगर मुझे यूज करना हुआ either freemium, like freemium, free वाले, या मतलब बहुत ही low cost वाले, so I'll use the ad roll, tweet deck वगैरह जो है ना for marketing, creating the awareness, right? And एक बार जब हमारी बिक जाती है ना, तो sometimes आपको support call की जरूरत पड़ती है ना, customer annoyed है, वो wait कर रहा है, आपने कहा था 10 मिनट में mechanic पहुंचेगा, 30 मिनट हो गया, and then he calls you up. तो आपको पूरा support system जो maintain करना है, beautiful software, Zendesk available, ताकि आप कस्टमर को सपोर्ट दे सके जी, है ना, ठीक है, फीडबैक सर्वे मंकी के थ्रू आप ले सकते हैं, राइट, एंड फॉर ऑपरेशन एंड फाइनेंस जैसे इन्होंने टूल बताए, असाना इज अब अगेन प्रीमियम टूल विच यू कैन यूज फॉर इनवाइसिंग पेमेंट एंड अदर स्टफ जो है. तो ये एक अगर आप स्टैक यूज करते हैं तो विद इन 3 मंथ्स, ठीक है, बिकॉज दिस क्वेश्चन वुड बी आस्क जब आप पिच करते हैं कि आपका जो आइडिया है, आइडिया से लेकर मार्केट में एंटर होने तक के लिए हाउ मच टाइम डू यू नीड. अब अगर आपको 2 साल चाहिए उसके लिए, देन देयर इज अ ह्यूज कॉस्ट, ठीक है. नाउ फॉर दिस पर्टिकुलर केस स्टडी विच वी टॉक्ड अबाउट, इट शुड नॉट टेक मोर देन 3 मंथ्स
टू स्टार्ट अक्वायरिंग द कस्टमर्स. दैट मीन्स टेक्नोलॉजी है, जो सपोर्ट सिस्टम है, सारी चीज़ें आप 3 महीने में अप करके यू कैन स्टार्ट मार्केटिंग एंड स्टार्ट ऑन बोर्डिंग द मैकेनिक्स ऑन योर प्लेटफॉर्म विद इन 3 months. एंड दैट्स वेर इम्पॉर्टेंट टू हैव योर लॉन्च पीरियड टाइम. ठीक है, सो देर वॉज बेसिकली अ केस स्टडी जहाँ पर हमने फाइनेंशियल मॉडल बनाया था उसी का, कि भाई किस तरह इसको इम्प्लीमेंट करेंगे टेक्नोलॉजिकली एंड हाउ डू वी मार्केट इट इन द मार्केट. ठीक है नाजरीन, आज के इस सेशन में हमने देखा कि अपने बिजनेस की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए किस तरीके से हम टूल्स और टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल करें, मुख्तलिफ बिजनेस प्लानिंग के लिए टेम्पलेट्स, टेक्नोलॉजी जैसे कि ड्रॉप बॉक्स, जी मेल वगैरह का इस्तेमाल, और फिर सोशल मीडिया का इस्तेमाल हमारे सेल्स और मार्केटिंग और प्रमोशन के लिए. ये तमाम टेक्नोलॉजीज़ और टूल्स को हमने आज के सेशन में देखा. अब इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह हमारी मुलाकात होगी अगले सेशन में. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.